चलो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि जैसे कि जो हमने आज सुबह जो अपने किटन्स का जो वीडियो डाले थे, 4 किटन्स का, जिसमें से एक किटन तो बरहानपुर गया, दूसरा किटन के लिए भैया हाईवे तो ये आकोट लेके जा रहे। जो ऑफर में बोले थे, एक बास्केट, चॉकलेट, ग्रेवी और फूड, वो सब भैया को दे रहे। भैया जो बोले थे आपको दिए ना वो। हाँ, और किटन भी अच्छी है, हेल्दी है, एक्टिव किटन है एकदम, है ना एक्टिव। इसके अलावा आपको जो भी कैट, डॉग, बर्ड, उनके फिश, उनकी एक्सेसरीज जो भी चाहिए हमारी शॉप पर अवेलेबल है।